ये लोगों को पता नहीं है कैमरा ऑन है, देखना अभी इनका चुपचाप बनाऊंगा मैं इनका सारा वीडियो। और जैसा कि मंदिर ऑलमोस्ट बन के रेडी हो चुका है पूरा, तो ये हो गया वो अपना उसका गड्ढा है सीवर का। ये सब आवाज़ करना खट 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 अभी भी है ना, अभी भी आ रही है साउंड कट कट। एक्सीलेटर क्या कर रहा है? सो हेलो फैमिली, क्या हाल चाल, कैसे आप सभी लोग? वेलकम बैक टू माय ब्रांड न्यू वीडियो। तो आज की सुबह हो रही है हमारी गांव में। रात को आए थे थके हारे परेशान, गाड़ी खड़ी है नीचे, मौसम हो रहा है कुछ ऐसा। और जैसा कि मंदिर ऑलमोस्ट बन के रेडी हो चुका है, बाहर से ये टाइलें लग चुकी हैं और अंदर ये लग चुका है, बस इधर पेंट वेंट होना बाकी है और बाहर वाले पोर्शन में पेंट होना बाकी है। और बाकी जो नीचे वॉशरूम के आगे टाइल्स का काम करवाना था वो नीचे हो गया है सारा ये वाला पूरा। तो ये हो गया वो अपना उसका गड्ढा है सीवर का, तो उसके ऊपर नहीं लगा रखा है। तो अभी लेट भी हो चुकी है, 7:30 हो चुका है। नहाना धोना पूरा इधर की सफाई झाड़ू झाड़ू करने में लेट हो चुकी है। तो फिलहाल अभी यहाँ से निकलते हैं। मम्मी भी आ रही नाइसिला तक, पहले गाड़ी चेक करता हूँ क्या हो रहा है। कर उसमें जो आवाज़ आ रही है फटाफट निकलता हूँ भाई, लेट हो रही है। ये सब आवाज़ करना खट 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 हैं, बैठ। सो गाइस अभी घर से निकल रहे हैं, ईजा भी जा रही नाइसिला। तो रुको, तली कर पहले, उठ फुट उठा, वो साइड तलिए से ले। सो भाई अभी निकल रहा हूँ, गाड़ी आवाज़ कर रही दबा के, अब इसको दिखाना पड़ेगा। ये खट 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 बाप बरे। इसी बीच भाई इसमें 10,000 रुपये खर्च हुए हैं और फिर से ये हालत है, बताओ। इसीलिए मन करता है कि शोरूम में काम ही ना कराया जाए गाड़ी का। गाइज आप लोग सुन पा रहे होंगे, आवाज़ सुनिए आप लोग। हाँ, किस तरीके की खट खट की आवाज़ कर रही। अभी मैंने न्यूट्रल कर रखी, ये देखिए खट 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 खट। ऐसा लग रहा है कोई नट अंदर बज रहा है या पता नहीं क्या है, समझ में नहीं आ रहा मेरा। ये देखिए, ये समझ में नहीं आ रहा, परेशान हो गया भाई। इसके एक वीडियो बना लेता हूँ मैं पहले मोबाइल से दिखाने के लिए, है ना। आज तो यार गाड़ी के चक्कर में ना ड्यूटी के लिए भी मैं लेट हो रहा हूँ। मतलब तेज़ चलाने में भी इसको डर लग रही, बहुत ही खट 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 कर रही है यार। पता नहीं आप लोगों को, अभी मैं माइक से मैं बोल रहा हूँ तो सिर्फ मेरी आवाज़ आ रही होगी, है ना। तो बहुत दिक्कत कर रही है, खट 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 सेट। बहुत दिक्कत है भाई, प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है गाड़ियों के साथ भी। बाकी पूरी रोड बंद कर दी इनने बजरी डाल के यहाँ पर। अब आपको गर्मी वाली धूप देखने के लिए मिल रही होगी भाई, ये है गर्मी वाली धूप। और अभी कुछ टाइम में ना हल्द्वानी में फिर बेकार हालत हो जाएंगे गाड़ी वाड़ी चलाने में। तो मतलब ऐसा हो जाता है ना भाई, हेलमेट पहने तो ना कसम से इतना पसीना होता है, पूछो ही मत। मॉर्निंग में ड्यूटी पहुंचने के बाद और अभी हो चुका है हमारा टाइम 4 o'clock। सो मेरी शोरूम में बात हुई थी, तो गाड़ी के लिए शायद अभी लड़का इधर ही आएंगे, नवीन भाई आएंगे इधर ही। तो बाकी देखते हैं, गाड़ी को चेक करवाते भाई। बहुत ज़्यादा दिक्कत कर रही है उसको, तो अब चलाने में भी डर लग रही, मतलब इतनी आवाज़ कर रही है बहुत ज़्यादा। और बाकी यहाँ पर ये हमारे 2 राक्षस घूम रहे हैं, कुंभ और निकुंभ। ये कुंभ है, ये निकुंभ है। तो फिर से कॉल आ गया है इसमें, एक बारी मैं फ़ोन उठा लेता हूँ यार। वहीं का नंबर है, बात करता हूँ, बात करने के बाद मिलता हूँ। सो गाइस अभी नवीन भाई यहाँ पहुँच चुके हैं, वो लेके गए हैं बाइक। बाकी ये हमारे कमल का ऑपरेशन होगा अभी बाइक का ऑपरेशन इधर ही करवाते हैं। बहुत परेशान हो गया भाई मुझसे ना, ऐसी आवाज़ आ रही ना उसमें से, खट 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 खट। अभी लेके गए हैं चेक करने, वेट करते हैं उनका। नवीन भाई चेक करके आए हैं, अभी नवीन भाई बताएंगे क्या हो रखा है करके। इसमें सीन शॉट चेक करेंगे इसको पूरा। बहुत ही परेशान कर रही है यार ये, इसकी नहीं लग रही हो, इधर अंदर से आ रही मुझे तो कहीं हो, मुझे फील ही इस साइड से हो रही हो। एक तो सॉकर में भी गैप आया है नविंदर, तो ऐसे रहते। उधर वाला देखो, उधर वाले में नहीं है गैप, कम है, इसमें बहुत ज़्यादा है। देखो ये, इसमें बहुत गैप है सॉकर में, ये देखो इसमें गैप आ रखा तगड़ा वाला। तो थोड़ा बहुत सॉकर रिपेयर करने के बाद अभी फिर से चेक करने गया है नवीन भाई। और हमने तो मतलब सारा सामान मंगा दिया था भाई, हमने बोला पूरा क्लच प्लेट वगैरह खोलेंगे, इसमें ऑयल गिराएंगे सब करके। तो अभी देखो वो चेक करके आते ही होंगे,
कि क्या है, हो जाए तो यार सही है, कम खर्चे में, मतलब क्या बोलते हो, नुकसान नहीं होना चाहिए, मेरा भी उनका भी है ना, उनका तो क्या नुकसान होता है, उनका तो फ़ायदा ही है भाई। आ गए नवीन भाई, पूछते हैं। अभी भी है ना, अभी भी आ रही है साउंड, कट कट यहीं सुनाई दे रही है। क्या लग रहा, अब क्या लग रहा, ऐसा तो नहीं हो अंदर से वो ढीले हो सो करके? सो गाइस अभी भी आवाज़ सही नहीं हुई यार वाली। ऑल राइट गाइस, माउस 9 o'clock और अभी मैं इसको अब चेक करने जा रहा हूँ, ठीक है। फिर मैं उसके बाद ऊपर चला गया था काम वाम करने, तो अभी मैं इसको फिर से चेक करता हूँ एक बारी। अभी ट्रैफिक भी कम है और इसका क्वालिटी भी पता चलेगा, मतलब साउंड ट्रैफिक का कम आएगा, मतलब इसका थोड़ा सही आएगा। तो अभी चेक करते हैं व्हाट इज़ द सिचुएशन राइट नाउ। जिम्मी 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 जा रही, देखो जिम्मी जिम्मी। अभी उतना मेरे को महसूस नहीं हो रहा है। एक्सीलेटर क्या कर रहा है, एक्सीलेट भी सही हो रही है गाड़ी अभी तो। अभी सही है, एक्सीलेट सही हो रही है। साउंड तो नहीं आ रहा, थोड़ा सा वाइजर खोल के चलाऊंगा अब, ठीक है। वही तार वार सब टूटी हैं यार भाई। अभी नहीं आ रही भाई। तो एक्चुअली जो अभी ये प्रॉब्लम बंद हुआ है, ये एक्सल में ग्रीसिंग करने की वजह से हो गया था, ठीक है। एक्सल एक्चुअली नीचे जो वायर का पूरा रॉड होता है ना, ये टायर है, टायर के बीच में एक रॉड होता है, ठीक है, जहाँ पे अपना ये वायर लगा रहता है, कौन सा, सेंसर वाला और मीटर वाला। तो वहाँ से एक एक्सल होता है जो टायर को मजबूत करके रखता है, तो उसमें ड्राइनेस हो जाती है ना, उसकी वजह से भी वो आवाज़ होती है। तो वो अभी नहीं आ रही है। और अभी फाइनली मैं पहुंच चुका हूं होटल, ठीक है। तो अभी तो नहीं कर रही है आवाज़। चलो फ़िलहाल ये काम बन गया है, थैंक्स गॉड। ये लोगों को पता नहीं है कैमरा ऑन है, देखना अभी इनका चुपचाप बनाऊंगा मैं इनका सारा वीडियो। घूम के तो आ गया मैं, घूम के तो आ गया मैं। 500 का तेल डालेगा, हाँ 500 का डालेगा तो फिर गाड़ी बाहर निकालता हूँ। ना 500 का। इतने पुरानी फिल्मों को विलन करते आ रहे। तू कौन है, तू कौन है, कौन मिश्रा? ये देख रहे हो, ये चल रहा है इनका पार्किंग में सीन शॉट। ये बस ये देखो, इसको पता ही नहीं था कि गोपुरा होने करके। ये देखो, ये ऐसा चल रहा है इनका सीन शॉट भाई। ये देख रहे हो, ये अभी हो चुका है आपका 11:30 और मैं डाटा एक्सपोर्ट कर रहा था। और बाकी भाई मतलब बाइक का क्या है सीन शॉट, अभी थोड़ा बहुत तो सही हो चुकी है। एक्चुअली जो व्हील होता है ना, व्हील के उसमें एक एक्सल बोलते हैं उसको, दोनों साइड से नटों से टाइट होता है, उसके बीच में अपना गाड़ी का पहिया चले जाता है। अगर वो ड्राई हो जाता है ना, तब भी वो खटखट की आवाज़ आती है। मैंने NCR रम्मी राइडर की बहुत सारी वीडियो देखी, मैं बहुत टाइम से उन्हें फॉलो भी करता हूँ, क्योंकि वो बुलेट से रिलेटेड सारी चीज़ें बताते हैं। बट मैं नोटिस कर रहा था, मैंने नट वट सारे चेक करे थे खुद पे भी, और फिर जब नवीन भाई आए तो उनने भी चेक करे, तो उनमें कुछ प्रॉब्लम नहीं था। सॉकर में थोड़ा सा गैप था, लेकिन वो इतना ज़्यादा वो नहीं था। सॉकर ऐसे अगर मैं मारूँ ना, फट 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 आवाज़ आ रही थी। तो बाकी अभी फ़िलहाल वो सही हो चुका है। और मैं सोच रहा था टायर वायर चेंज कराने की भी, अभी देखते हैं बाकी। और अभी कुछ दिनों बाद मैं छुट्टियों में रहूँगा, और उसके बाद देखते हैं किधर का प्लान बनता है, ठीक है। तो आज के इस ब्लॉग को यहीं पे एंड कर देते हैं, मिलते हैं फिर से एक नए ब्लॉग में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।